एक पेड़ पर रहता था चालाक बंदर, जो हर दिन पके हुए मीठे फल खाता और हंस हंसकर झूला झूलता। नदी के किनारे एक मगरमच्छ रहता था, जो उसका पक्का यार बन गया। बंदर रोज उसे फल खिलाता और दोनों खूब गप्पे मारते। एक दिन मगरमच्छ की बीवी ने टेढ़ा मुंह बनाते हुए कहा, फल बहुत खा लिए, अब उस बंदर का दिल खाओ। बेचारा मगरमच्छ फंस गया बीवी के प्यार और यारी के बीच। उसने बंदर से कहा, चलो यार, आज मेरी बीवी से मिल लो। बंदर कूदा मगरमच्छ की पीठ पर। बीच नदी में मगरमच्छ ने सच्चाई बताई। बंदर बोला, अरे यार, दिल तो पेड़ पर ही टांग आया हूँ। मगरमच्छ ने जल्दी से उसे वापस पहुँचाया। बंदर झट चढ़ गया पेड़ पर और बोला, बीवियों से बचकर रहना।